हाय गाइस, सो आज हम जा रहे हैं हिमाचल से चंडीगढ़ और मैंने सोचा मैं आपको थोड़े से प्लांट्स दिखा दूँ अपने, जो कि ग्रीन ग्रीन है अभी। और मेरे गार्डन में फूल भी लगे हैं रोज। रास्ते में जाते जाते हमें शेफर्ड और उनके गोट्स भी मिले। फिर हम पहुंच गए खड़ा पत्थर, जहाँ पे हमने मोमोज खाए, जो कि बहुत फेमस है यहाँ के और बहुत अच्छे भी थे, और वेज सूप। ये मेरा भाई है जो कि खूब मज़े ले रहा है सफ़र के। चंडीगढ़ पहुंचते पहुंचते हमें काफ़ी रात हो गई थी, तो हमने सोचा कुल्लड़ टी पीते हैं, जो कि कुछ ऐसी थी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।